Okay, so due to some technical error, the previous video was stopped. So we will start from the strain portion. So we want to find out the strain is this GS layer. So as I discussed, the strain will be equal to change in the length upon the initial original length. So change in the length will be equal to G dash S dash minus GH. So what is G dash S dash? G dash S dash is the length which was changed due to this loading. So हमने जैसे देखा है कि loading के कारण यहाँ पे sagging moment हो रहा है और उस length में due to this GS layer is the below the natural axis, neutral axis. That's why the G dash S dash layer is definitely will expand. So due to this expansion, change in length minus GS is the original length before the loading. So before the loading the GH will be equal to EF, and this is also will be equal to AB and CD. Both the AB, BC, AB, EF, GH and CD will be equal because there is a no loading. Okay, all these lengths are equal, but after the loading what happen? This is the deformation occurs. So initial length will be equal to R5 will be equal to the chord length EF. Okay, this was discussed in earlier lecture. So what is the value of G dash and S dash? So G dash and S dash क्या है यहाँ पर हमारा इस particular layer की length है. ये length है यहाँ से लेके यहाँ तक की जो chord length है ये हमारी G dash S dash है. तो क्या होता chord length? Radius into angle. तो radius क्या हो गई इस G dash S dash layer पे? R plus 5. So R plus 5 multiplied by this R plus Y, sorry, क्या हो गई आपकी R plus Y क्या आपकी यहाँ से लेकर के यहाँ तक की आपकी लेंथ जो है वो Y है. जैसा कि हमने यहाँ पर डिस्कस करा E से G तक की लेयर है हमारी Y. ओके, सो दिस इज दी value of R plus Y into 5. So now put the value of G dash S dash and GH. We got the strain in the layer will be equal to YYR. So as I discussed, we have to find the two relations. One relation is between the bending moment and radius of the curvature, bending stress and radius of the curvature. Another is the bending moment and radius of the curvature. So here we got is value of strain. So now we will find out the value of stress, bending stress. So we know that the from the Hooke's law and our assumptions, the stress will be proportional to strain, or stress will be equal to E times of strain. So stress will be equal to E times of strain. So where E, here is the strain will be equal to GH. So strain will be equal to stress upon me Young modulus of elasticity. So from equation number 3 and equation number 2, we got stress upon me E will be equal to YYR, or stress upon me Y is the distance from the neutral axis to GH layer will be equal to E by R. So here is one relations among the stress, bending stress and the radius of curvature. So from here what we said, that stress will be inversely proportional to radius of curvature. Okay.
Now we will go through our second relationship. So our second relationship between the bending moment and the radius of curvature. So here we consider some element on this particular beam. Okay, we will consider one cross section, one element from the this particular beam. So here we said that there is one cross section of particular beam, and here is some element whose area is del A, and the length of the CG of particular section to the neutral axis is y. Okay, so now from the equation, above equation, we know that stress will be equal to E by R into the perpendicular distance from the neutral axis to that element is y, that means y. So what is the value of force? We have stress, we want to find the value of force. So we know that stress will be equal to force upon my area. So we want to force, then force will be equal to stress into area. Okay, now we said it, force on this element will be equal to E by R multiplied by Y into del A. Okay, clear? And as I earlier say, हमें यहाँ पर bending moment और आपके radius of curvature के बीच में एक relation निकालना है. तो हम क्या जानते हैं, moment of resistance, that means moment particular beam में जब due to the loading there are some stresses will found and there are some resistance will found against the moment. तो हमने जैसे स्ट्रेस निकाली थी, यहाँ पे हमें मोमेंट ऑफ रेजिस्टेंस फाइंड आउट करना है इस पर्टिकुलरली एलिमेंट फोर्स के लिए अबाउट द न्यूट्रल एक्सिस. सो इस पर्टिकुलर न्यूट्रल एक्सिस के लिए सपोज दिस इज अवर एलिमेंट, दिस इज अवर न्यूट्रल एक्सिस, दिस इज वाई. सो मोमेंट क्या होगा, यहाँ पे सपोज कोई फोर्स लग रहा है तो फोर्स इंटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस फाई इज अवर मोमेंट ऑफ रेजिस्टेंस. सो what is the value of force, ER into Y into del A, and perpendicular distance here is a Y. So our moment of resistance will be equal to ER multiplied by Y square multiplied by dA. Okay, so now total moment resisted by the section M dash, डेट मीन्स यदि हमने पर्टिकुलर एलिमेंट के लिए एक मोमेंट रेजिस्टेंस निकाला है तो हम यदि उस पूरे क्रॉस सेक्शन को यदि कंसिडर करें तो टोटल मोमेंट क्या होगा, समेशन ऑफ दिस पर्टिकुलर ऑल दी एलिमेंट्स, ऑल दी स्मॉल एलिमेंट्स एरिया, डेट मीन्स समेशन ऑफ ई बाई आर अपॉन में वाई स्क्वायर इंटू डी ए. सो यहाँ पे एक देखने की बात है कि आपकी जो ई है, ई मीन्स आपका मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी, और आर क्या है, आर आपका रेडियस ऑफ कर्वेचर है. तो ये दोनों चीज़ें पर्टिकुलर सेक्शन और पर्टिकुलर मोमेंट के लिए कॉन्स्टेंट होती है. तो हम इन दोनों चीज़ों को, दोनों टर्म्स को हम यहाँ पे बाहर निकाल लेंगे और आपका जो रिमेनिंग पोर्शन रहेगा वो होगा वाई स्क्वायर इंटू डेल ए. तो अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे हम इसको इस पर्टिकुलर समेशन को हम क्या कह सकते हैं, समेशन ऑफ वाई स्क्वायर इंटू डी ए. आप रिमाइंड करिए कि इसको हम क्या कह सकते हैं, हमने पहले भी इसको देखा है, मोमेंट ऑफ इनर्सिया. तो ही इज दी, दिस इज द डेफिनेशन ऑफ मोमेंट ऑफ इनर्सिया. क्या होती है मोमेंट ऑफ इनर्सिया की डेफिनेशन, या फिर इसको हम सेकंड मोमेंट ऑफ एरिया भी बोल सकते हैं अबाउट द सेंट्रॉइड ऑफ द एक्सिस. सो क्या होता है आपका मोमेंट ऑफ इनर्सिया, समेशन ऑफ वाई स्क्वायर, वाई स्क्वायर डेट मीन पर्टिकुलर एलिमेंट की या पर्टिकुलर सेक्शन की उसके सी जी से. जैसे सपोज यहाँ पे कोई एक क्रॉस सेक्शन है और यहाँ पे ये मैंने एक एलिमेंट लिया है और ये आपकी न्यूट्रल एक्सिस है या उसकी सी जी है पर्टिकुलर इस सेक्शन की. तो इसके सेंटर से यहाँ तक की जो डिस्टेंस होती है ये होती है y. तो इस y का होल स्क्वायर मल्टीप्लाइड बाई इस पर्टिकुलर सेक्शन का क्रॉस सेक्शन एरिया.
ये आपका इनका समेशन जो होता है ये आपका मोमेंट ऑफ एरिया कहलाता है। तो यहाँ पे हमने मोमेंट ऑफ एरिया फाइंड आउट कर लिया है, देन इस टर्म्स को हम यहाँ पर इस इक्वेशन में हम पुट कर देंगे तो हमारी टर्म्स क्या आ जाएगी, एम डैश इक्वल टू ई बाई आर मल्टीप्लाइड बाई आर। और यदि हम इक्विलिब्रियम कंडीशन में देखेंगे तो इक्विलिब्रियम कंडीशन में हम इस एम डैश को एम के इक्विवेलेंट पुट कर देंगे, वेयर एम इज़ द अप्लाइड मोमेंट। डेट मीन्स व्हाट इज द एम एंड एम डैश, एम डैश मीन द मोमेंट ऑफ रेजिस्टेंस और एम इज़ द अप्लाइड मोमेंट। तो इक्विलिब्रियम कंडीशन कब अचीव होगी, जब आपका जो भी पर्टिकुलर मोमेंट लग रहा है वो मोमेंट आपका रेजिस्टेंस मोमेंट के बराबर हो जाए तब आपका बीम इक्विलिब्रियम कंडीशन में होगा। तो यहाँ पे हम इक्विलिब्रियम कंडीशन को सेटिस्फाई करते हैं और इस एम डैश को, इस रेजिस्टेंस मोमेंट को हम इस एम के बराबर, डेट मीन दी ड्यू टू दी अप्लाइड लोड एंड अप्लाइड मोमेंट व्हाट इज दी रेजिस्टेंस इज क्रिएटेड, तो विच इज इक्वल टू ई बाई आर मल्टीप्लाइड बाई आई। तो यहाँ पर हमने एक इक्वेशन फाइंड आउट करी है, एम बाई आई इक्वल टू ई बाई आर। तो हम क्या जानते हैं प्रीवियस इक्वेशन में, एफ बाई वाई इक्वल टू ई बाई आर, तो ई बाई आर यहाँ पे कॉमन है। तो हम इन दोनों इक्वेशंस को यदि हम मर्ज करते तो यहाँ पे हम एक इक्वेशन फाइंड कर देते एम बाई आई इक्वल टू एफ बाई वाई इक्वल टू ई बाई आर। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट इक्वेशन है और इस इक्वेशंस का यूज़ आगे बेंडिंग मोमेंट, बेंडिंग स्ट्रेसेस, शेयर स्ट्रेसेस फाइंड आउट करने में हमें यूज़ होगा। ओके, तो इस इक्वेशन को हम बेंडिंग इक्वेशंस कहते हैं, इन दोनों इक्वेशंस को हम बेंडिंग इक्वेशंस कहते हैं। इसके बेसिस पे कई न्यूमेरिकल्स आपके एग्जाम में आते हैं, हम आगे इन क्वेश्चंस को आगे कंटिन्यू करेंगे। यहाँ पे क्या क्या टर्म्स है एक बार और हम रिमाइंड कर लेते हैं। तो यहाँ पे एम क्या है आपका, एम इज़ द बेंडिंग मोमेंट ऑफ पर्टिकुलर सेक्शन। व्हाट इज़ द वैल्यू ऑफ आई, आई इज़ द मोमेंट ऑफ इनर्सिया अबाउट द सेंट्रॉइड एक्सिस, कंप्लीट मोमेंट ऑफ इनर्सिया ऑफ सेंट्रॉइड एक्सिस। एफ इज़ द बेंडिंग स्ट्रेसेस। वाई इज़ द डिस्टेंस फ्रॉम द फाइबर फ्रॉम न्यूट्रल एक्सिस, पर्टिकुलर किसी भी फाइबर या किसी भी लेयर की न्यूट्रल एक्सिस से कोई डिस्टेंस होती है तो उसे हम वाई से डिनोट करते हैं। ओके, और क्या है यहाँ पर नेक्स्ट टर्म है आपकी ई, ई क्या है, मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी, जो कि थ्रू आउट दी बीम थ्योरी हम कांस्टेंट मान के चलते हैं और मटेरियल भी हम आइसोट्रोपिक मानते हैं जैसा कि हमने अजम्पशन माना है। और लास्ट टर्म है आपकी रेडियस, रेडियस ऑफ कर्वेचर्स ऑफ द बेंड सेक्शन। तो यहाँ पे हमने दो रिलेशनशिप निकाली है, एक रिलेशनशिप है आपकी बेंडिंग स्ट्रेसेस और रेडियस ऑफ कर्वेचर के बीच में, और दूसरी है आपकी मोमेंट, बेंडिंग मोमेंट रेजिस्टेंस और आपकी रेडियस ऑफ कर्वेचर के अलोंग। ये डेरिवेशंस भी कई बार एग्जाम में पूछ लिया जाता है तो आप इसे एक बार और रिवाइज कर लीजिएगा। चलिए हम आगे देखते हैं, अब आगे नेक्स्ट टॉपिक आपका है लोकेटिंग दी न्यूट्रल एक्सिस। न्यूट्रल एक्सिस को हम कैसे लोकेट करेंगे, हम कहाँ पर न्यूट्रल एक्सिस को लोकेट कर सकते हैं, किस तरह से हम बताएंगे कि न्यूट्रल एक्सिस आपकी यहाँ पर होनी चाहिए। तो हम इसको देखते हैं, कंसिडर एन एलिमेंट एरिया डेल्टा ए एट अ डिस्टेंस फ्रॉम वाई फ्रॉम द न्यूट्रल एक्सिस, जिस तरह से हमने ये 10.3 फिगर में देखा था। ओके, तो इस तरह से हमने एक फिगर यहाँ पे कंसिडर कर लिया है, सपोज यहाँ पे न्यूट्रल एक्सिस है, ये आपका कोई एलिमेंट है और यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस आपकी वाई है। ओके, नाउ स्ट्रेस क्या होगी यहाँ पर, स्ट्रेस ऑन इट फोर्स विल बी इक्वल टू स्ट्रेस मल्टीप्लाइड बाई द एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन दिस सेक्शन डेल्टा ए। ओके, बट स्ट्रेस विल बी इक्वल टू ई बाई आर, सो फोर्स एज वी, सो यहाँ पर हम देखेंगे कि जैसा कि हमने प्रीवियस टॉपिक में फोर्स निकाला था और टोटल हॉरिजॉन्टल फोर्स क्या होगा पर्टिकुलर बीम में, समेशन ऑफ वाई इंटू डी ए, जैसा कि हमने सबमिशन करा था टोटल मोमेंट, हमने जब टोटल हमने जब मोमेंट निकाला था तो सेम चीज़ हमने वहाँ पर करी थी, उसी तरह से हम टोटल ओरिजेंटल फोर्स यहाँ निकालेंगे कि टोटल ओरिजेंटल फोर्स कितना होगा। इसे हम इस डायग्राम से समझते हैं, सपोज़ ये एक हमने कोई एलिमेंट कंसिडर करा है जिसका एरिया है डेल्टा ए, ये वाई डिस्टेंस पे है, तो यहाँ पर एक फोर्स लगा है, ये फोर्स है इस तरह से रेजिस्टिंग फोर्स, तो इस फोर्स विल बी इक्वल टू ई बाई आर इंटू वाई इंटू डिस डी ए।
ओके तो टोटल फोर्स सपोज इस पूरे क्रॉस सेक्शन एरिया में हम यदि इस ओरिजेंटल फोर्स को कंसिडर करें तो टोटल ओरिजेंटल फोर्स विल बी इक्वल टू समेशन ऑफ ई बाई आर वाई इंटू डी ए। इसको हम इस तरह से लिख सकते हैं। ओके सेम चीज कि यहाँ पर ई और आर क्या है आपका कॉन्स्टेंट है तो हम इसको कॉन्स्टेंट के बाहर ले आएंगे और वाई और डी एल को हम मल्टीप्लाई कर देंगे समेशन कर देंगे। बट यहाँ पर एक इंटरेस्टिंग चीज क्या है देर आर नो अदर हॉरिजेंटल फोर्स इक्विलियम कंडीशन ऑफ हॉरिजेंटल फोर्स गिव्स टू समेशन ऑफ ई आई समेशन ऑफ वाई इक्वल टू डेल ए डेट मीन्स समेशन ऑफ हॉरिजेंटल फोर्स इक्वल टू जीरो। हम इक्विलियम कंडीशंस के लिए यहाँ क्या पुट कर देंगे समेशन ऑफ हॉरिजेंटल फोर्स इक्वल टू जीरो। हमें पता है हमारे पास तीन इक्विलियम कंडीशन होती है। फर्स्ट क्या होती है समेशन ऑफ एम इक्वल टू जीरो अप्लाइड फोर्स और रजिस्टिंग फोर्स का जो मोमेंट होगा वो जीरो होगा। समेशन ऑफ हॉरिजेंटल फोर्सेज विल बी इक्वल टू जीरो और समेशन ऑफ वर्टिकल फोर्सेज विल बी इक्वल टू जीरो। तो यहाँ पे क्या ये जो लोडिंग हो रही है इस लोडिंग के कारण उस पर्टिकुलर लेयर पे कुछ बेंडिंग स्ट्रेसेस जनरेट हो रही है जो कि टेंसाइल और कंप्रेशन फॉर्म में है। तो ये बेंडिंग स्ट्रेसेस का जो डायरेक्शन होगी वो हॉरिजेंटल होगी और इस हॉरिजेंटल डायरेक्शन के कारण यदि हम देखेंगे तो यहाँ पे जो इक्विलिब्रियम फोर्स होगा हॉरिजॉन्टल वो जीरो होगा। डेट मीन्स समेशन ऑफ टेंसाइल फोर्सेस विल बी इक्वल टू समेशन ऑफ ऑल दी कंप्रेसिव फोर्सेस। ओके यदि उसके सेंट्रल पे कोई फोर्स अप्लाई हुआ है तो यहाँ पे हम इसको जीरो के अलॉन्ग पुट कर देंगे। बट सेम चीज कि किसी भी पर्टिकुलर बीम के लिए उसकी ये जो दो प्रॉपर्टी है इलास्टिसिटी और उसकी रेडियस आफ्टर द बेंडिंग ये दोनों प्रॉपर्टी कभी भी जीरो के इक्वल नहीं हो सकती। क्योंकि जैसे हम कंक्रीट की बात करें तो कंक्रीट में भी हमारी ई की वैल्यू कुछ 2×10⁵ न्यूटन पर mm² होती है। सेम चीज़ आर तो ये वैल्यू कहीं ना कहीं हमें कुछ ना कुछ मैग्नीट्यूड में हमें देखने को मिलेगी। तो यहाँ पर दो टर्म्स का मैग्नीट्यूड है मल्टीप्लीकेशन है एक ई आर है और अनादर टर्म्स क्या है समेशन ऑफ वाई इंटू डेल है। तो यहाँ पे ई बाई आर इज़ नॉट इक्वल टू जीरो तो क्या इक्वल टू हो सकता है जीरो के तो यहाँ पे जो रिमेनिंग टर्म्स है समेशन ऑफ वाई मल्टीप्लाइड बाई डेल एस विल बी इक्वल टू जीरो। तो यहाँ पर इफ ए इज द टोटल क्रॉस सेक्शन एरिया फ्रॉम द इक्वेशन वन सो हम क्या कर सकते हैं यहाँ पर फ्रॉम दिस इक्वेशन वन वी गेट समेशन ऑफ वाई मल्टीप्लाइड बाई डेल ए अपॉन में ए इज द टोटल क्रॉस सेक्शन एरिया ऑफ द क्रॉस सेक्शन। ओके सो यहाँ पे आपको एक इम्पोर्टेंट चीज नोट करनी है वो ये है कि जो समेशन ऑफ वाई इंटू डेल ए इज द मोमेंट ऑफ एरिया अबाउट द न्यूट्रल एक्सिस और जो आपका समेशन ऑफ वाई इंटू डेल ए इंटू ए है ये क्या है आपका शुड बी डिस्टेंस ऑफ सेंट्रॉइड ऑफ द एरिया फ्रॉम द न्यूट्रल एक्सिस। ओके हेंस समेशन ऑफ वाई इंटू डेल ए अपॉन में ए विल बी इक्वल टू जीरो का इसका मतलब क्या होता है द न्यूट्रल एक्सिस कॉन्साइडेड विद द सेंट्रॉइड ऑफ द सेक्शन। मैं आपको एक इंटरेस्टिंग चीज़ इसमें बताना चाह रहा हूँ हम यहाँ पर फाइंड आउट कर रहे हैं पोजिशन ऑफ न्यूट्रल एक्सिस। तो न्यूट्रल एक्सिस की पोजिशन कहाँ होगी एक्चुअली जैसा कि मैंने आपको बताया कि यहाँ पर यदि हम ये कंडीशंस को मानते हैं समेशन ऑफ ए इज इक्वल टू जीरो तो समेशन ऑफ ए इज इक्वल टू जीरो हम कब मान सकते सपोज यहाँ पे कुछ इस तरह से आपकी बेंडिंग स्ट्रेसेस जनरेट हो रही है ठीक है ये आपका बीम है ये न्यूट्रल एक्सिस है। तो यहाँ पे सपोज कुछ कंप्रेसिव स्ट्रेसेस है यहाँ पे कुछ टेंसाइल स्ट्रेसेस तो ये समेशन ऑफ एच जीरो होगा कब होगा जब ये इस न्यूट्रल एक्सिस के अलॉन्ग हो ठीक है। तो यहाँ पे न्यूट्रल एक्सिस की पोजिशन इस पर्टिकुलर बीम की यदि सी जी पर है मतलब यदि ये डी है तो ये डी बाई टू होगा ये डी बाई टू होगा तो इसके हाफ पोर्शन में तो कंप्रेसिव स्ट्रेस रहेगी और हाफ में टेंसाइल स्ट्रेसेस रहेगी। तो इस कंडीशन में यहाँ पर आपका ये जो है ये वाला जो टर्म्स है आपकी कौन सी ये वाली टर्म्स ये ज़ीरो हो जाएगी मतलब आपका जो वाई मल्टीप्लाइड बाई डेल ए है डेट मीन्स अपॉन में जो टोटल एरिया है ये आपकी ये टर्म्स आपकी ज़ीरो हो जाएगी जिसमें कि ये जो है ये डिस्टेंस ऑफ सेंट्रॉइड ऑफ द एरिया फ्रॉम द न्यूट्रल एक्सिस न्यूट्रल एक्सिस से उस सेंट्रॉइड की शुड बी द डिस्टेंस ऑफ सेंट्रॉइड ऑफ द एरिया उस एरिया का जो सेंट्रॉइड है
वहाँ तक की डिस्टेंस है आपकी वाई अपॉन में डेले अपॉन में, यदि डेले और ए सेम है तो समेशन ऑफ वाई हो जाएगा यहाँ पर। तो यहाँ पर इसका मीनिंग यही है कि वाई की वैल्यू आपकी जीरो है तभी ये कंडीशन आपकी सेट इज इक्वल टू सेटिस्फाई होगा। और इस कंडीशन का मतलब ही यही है कि वाई का मतलब है कि आपकी न्यूट्रल एक्सिस जो है वो उस पर्टिकुलर एरिया के लिए कंसाइड हो रही है। डेट मीन हमने यहाँ पर एक चीज़ समझी थी कि जैसे ये आपकी न्यूट्रल एक्सिस है, ये कोई एलिमेंट है ठीक है, जिसकी यहाँ से यहाँ तक वाई डिस्टेंस है। बट अब जब आप समेशन ऑफ वाई डेले कर रहे हैं तो इस पूरे सेक्शन का एरिया है ए, तो यहाँ पे आपने क्या करा कि इस सेक्शन के अलोंग इसको आपने देखा, तो यहाँ पे हमने इस पर्टिकुलर सेक्शन से डिवाइडेड कर दिया दोनों के एरिया को। और यहाँ हमने देखा कि इस सेक्शन की सी जी कहाँ पर है, इस न्यूट्रल एक्सिस पर लाई कर रही है ठीक है, और इस सेक्शन की सी जी कहाँ पर है, इस न्यूट्रल एक्सिस इसकी सी जी पर लाई कर रही है। तो हम जब इसको पर्टिकुलर एक एलिमेंट के टर्म्स में देखेंगे तब तो ये वाई इंटू डेले होगा, बट यदि हमें कम्बाइंड फोर्स निकालना है तो कंबाइंड फोर्स हम कैसे निकालेंगे, कंबाइंड फोर्स हम निकालेंगे इसे इस पूरे सेक्शन को कंसीडर करके। तो यहाँ पर इसका जो फोर्स इस पर्टिकुलर सेक्शन की सीजी पे अप्लाई होगा, डेट्स वाई न्यूट्रल एक्सिस जो है इस पर्टिकुलर सेक्शन की सीजी से कोइंसाइड करेगी और आपकी ये जो टर्म्स है वाई डेले अपॉन में ए ये जीरो हो जाएगी। तो ये कंडीशन सेटिस्फाइड तभी होगी जब आपका वाई जीरो होगा। ओके आई थिंक यू गोट इट, यू ऑल गोट इट। नाउ वी कम्स टू अवर नेक्स्ट टॉपिक। तो अभी तक हमने क्या देखा है, क्या क्या अजम्पशंस होते हैं बेंडिंग मोमेंट्स, बेंडिंग थ्योरी में कैसे हम बेंडिंग इक्वेशंस को एग्जीक्यूट्स करते हैं, बेंडिंग इक्वेशंस किस किस बीच में लाई करती है, क्या क्या फैक्टर्स होते हैं, क्या क्या पैरामीटर्स होते हैं, देन सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ पर्टिकुलर क्रॉस सेक्शंस की जो सीजी है वो उसकी न्यूट्रल एक्सिस पे लाई करेगी, ये हमने एक इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ से देखी। अब आपका अगला सेक्शन है मोमेंट कैरिंग कैपेसिटी ऑफ ए सेक्शन। किसी भी सेक्शन की मोमेंट कैरिंग कैपेसिटी क्या, कितनी कैपेसिटी हो सकती है जो कोई पर्टिकुलर सेक्शन है जो उसको बियर कर सके। सपोज़ ये कोई बेंडिंग हुआ है आपका बीम, तो इस बीम का कोई भी एक सेक्शन है जो कि प्लेन रहेगा आफ्टर बेंडिंग, सपोज़ ये एक सेक्शन मैंने काटा, तो यहाँ पे ये जो सेक्शन है इस सेक्शन की कितनी कैपेसिटी, क्या व्हाट इज़ द मैग्नीट्यूड ऑफ दिस पर्टिकुलर सेक्शन टू कैरी द मोमेंट। सो हम इसका डेरिवेटिव पार्ट ड्राइव करते हैं। हमें क्या पता है बेंडिंग इक्वेशन से, वी नो डेट दिस टर्म्स, ओके वी नो डेट एम बाई आई इज्क्वल टू एफ बाई वाई इज्क्वल टू ई बाई आर। तो हमने यहाँ पे जिस दो टर्म्स है इन दोनों को इक्वल कर दिया है और यहाँ से हमने निकाला है फोर्स स्ट्रेस, तो स्ट्रेस विल बी इक्वल टू एम बाई आई वाई वाई, ओके। सो यहाँ पर एक इंटरेस्टिंग चीज़ ये है कि आपकी जो बेंडिंग स्ट्रेस है मैक्सिमम कब होगी, जब आपका वाई मैक्सिमम होगा। अब यहाँ पर वाई क्या है, वाई इज द डिस्टेंस फ्रॉम न्यूट्रल एक्सिस टू पर्टिकुलर सेक्शन और पर्टिकुलर एलिमेंट, ओके। तो यहाँ पर जब आपका जिस भी लेयर पे, जिस लेयर पे सपोज मैंने आपको एक बेंडिंग मोमेंट डायग्राम एक ड्रा करा था कि यदि सेगिंग मोमेंट है तो यहाँ पर कंप्रेशन होगा और यहाँ पर टेंशन होगा, इस तरह से डायग्राम आपका होता है, यहाँ पर कंप्रेशन है और यहाँ पर टेंशन है, यहाँ पर साइज आपकी कम हो रही है और यहाँ पर फाइबर आपका बढ़ रहा है, ओके। तो यहाँ पर आपकी जैसे जैसे वाई की वैल्यू बढ़ती जाती है, जैसे हम इसको कंसिडर करें ठीक है, तो हम जिस लेयर के लिए इस वाई की वैल्यू जैसे जैसे बढ़ेगी या फिर ऊपर जैसे जैसे वाई की वैल्यू बढ़ेगी वैसे वैसे आपकी बेंडिंग स्ट्रेस का मैग्नीट्यूड भी बढ़ता जाएगा। सपोज़ यहाँ पर बेंडिंग स्ट्रेस जीरो, यहाँ पर इसका मैग्नीट्यूड बढ़ता जा रहा है और सिमिलरली यहाँ पर भी इसका मैग्नीट्यूड आपका इंक्रीज़ हो रहा है। तो ये बहुत इंटरेस्टिंग थिंग है कि बेंडिंग स्ट्रेस जो है बेसिकली डिपेंडिंग कर रही है आपकी पर्टिकुलर लेयर की डेप्थ पे, ओके। इन अदर वर्ड द मैक्सिमम बेंडिंग स्ट्रेसेस अकर्स व्हेन ऑन द एक्सट्रीम फाइबर। हमें पता ही है कि यदि आपकी टॉप मोस्ट एक्सिस होगी तो वहाँ पे कंप्रेसिव स्ट्रेस या टेंसाइल स्ट्रेस आपकी मैक्सिमम होगी। तो हम क्या करते हैं यहाँ पे एक इस पर्टिकुलर इक्वेशन को मैक्सिमाइजेशन की टर्म्स में कन्वर्ट कर देते हैं। तो यहाँ हम देखते हैं एफ मैक्स इज इक्वल टू वाई बाई आई मल्टीप्लाइड बाई वाई मैक्स, ओके तो यहाँ पर आपका जैसे जैसे y की वैल्यू बढ़ेगी वैसे वैसे आपकी f की वैल्यू मैक्सिमम होगी,
बॉटम फाइवर पे या फिर टॉप फाइवर पे। ओके सो नाउ हमने यहाँ पर क्या करा है कि एक परमिसिबल स्ट्रेस, देखिए क्या होता है कि कोई भी एक मटेरियल है, जैसे यहाँ पे एक टर्म्स आई है परमिसिबल स्ट्रेस। परमिसिबल स्ट्रेस का मतलब क्या होता है कि किसी भी पर्टिकुलर मटेरियल के लिए एक कुछ लिमिटेशन होती है कि वो पर्टिकुलर मटेरियल उस बेंडिंग स्ट्रेसेस को एक लिमिट तक बियर कर सकता है, उसके आगे यदि आपके बीम में स्ट्रेस जनरेट हो रही है तो वो कोलैप्स हो जाएगा, वो फेल हो जाएगा, वहाँ पर फेल्यूअर जनरेट होगा। तो ये परमिसिबल स्ट्रेस को हमें डिफाइन करना होता है। तो यहाँ पर हमने इस टर्म्स में हमें एक इसको यूज़ कर रहे हैं कि यदि FPR इज़ द परमिसिबल स्ट्रेस, देन क्या होगा आपका परमिसिबल स्ट्रेस, क्या होगी परमिसिबल स्ट्रेस आपकी इक्वल टू मैक्सिमम स्ट्रेस, इसके ऊपर हम परमिट ही नहीं करेंगे। ओके तो यहाँ पर मैंने जो एफ मैक्स है इसको एफ पर, तो यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ, मैं उस मोमेंट को फाइंड आउट करने की कोशिश कर रहा हूँ कि जिस मोमेंट पे मतलब मेरा जो, सपोज मुझे पता है कि मेरे पास एक कॉन्क्रीट बीम है जिसकी परमिसिबल स्ट्रेस की वैल्यू लाइक MPa, ओके तो 200 MPa के अलोंग, और मुझे पता है कि मुझे y की वैल्यू कितनी है, किस लेयर पे मुझे फाइंड आउट करना है, और उस पर्टिकुलर सेक्शन का i मुझे पता है, i तो मैं फाइंड आउट कर लूँगा। मुझे यदि उसकी ज्योमेट्री पता है, द मोमेंट ऑफ इनर्शिया जो कि बेसिकली उसकी ज्योमेट्री पे डिपेंड करता है, रेक्टेंगुलर है, सर्कुलर है, स्क्वायर है, तो उसके बेसिस पे मैं i फाइंड आउट कर लूँगा। तो i मुझे पता है, y पता है, और परमिशन लिमिट को मैंने फिक्स कर रखा है, तो यहाँ पर मैं वो मोमेंट फाइंड आउट कर सकता हूँ कि कितना मोमेंट उस पर्टिकुलर सेक्शन में आना चाहिए, उस मोमेंट के उसकी कैपेसिटी कितनी है, उस पर्टिकुलर बीम की लोड मोमेंट कैरिंग कैपेसिटी कितनी है, जो कि मुझे इस चैप्टर में फाइंड आउट करना था। तो मैं वो इस इक्वेशन का यूज़ करके ईजिली फाइंड आउट कर सकता हूँ। यहाँ पर एक वन ऑफ द मोस्ट इम्पोर्टेंट थिंग्स ये है कि यहाँ पर हम एक पैरामीटर को डिफाइन करने जा रहे हैं, वो पैरामीटर है I और y max के बीच में। तो I अपॉन में y max क्या है, यहाँ पे मोमेंट ऑफ इनर्शिया एंड एक्सट्रीम फाइबर की डिस्टेंस। y मैक्सिमम मैक्स टू मैक्स क्या हो सकता है, या तो टॉप लेयर के बेसिस पे या बॉटम लेयर के बेसिस पे मैक्सिमम डिस्टेंस पर्टिकुलर न्यूट्रल एक्सिस से। ओके आप यहाँ से देखिए एक बार, और ये आपकी न्यूट्रल एक्सिस है, तो न्यूट्रल एक्सिस से y मैक्सिमम क्या होगा, यहाँ की डिस्टेंस या फिर यहाँ की डिस्टेंस, ये आपका y मैक्सिमम है। तो यहाँ पर मैंने इन दोनों को कोरिलेट कर दिया है। तो I अपॉन में y मैक्सिमम इज़ द प्रॉपर्टी ऑफ अ सेक्शन ऑफ ए बीम विच इज़ नोन एज द मॉडुलस ऑफ सेक्शन, जिसको हम z से डिनोट करते हैं। तो व्हाट इज़ द मॉडुलस ऑफ सेक्शन, मॉडुलस ऑफ सेक्शन इज डिफाइंड बाय I y y मैक्सिमम, ठीक है, नॉट I बाई आर, I बाई आर इज़ ए रॉन्ग, I y y मैक्सिमम इज़ ए राइट। तो आपको यहाँ ध्यान रखना है कि हम I बाई वाई मैक्सिमम, यदि मैक्सिमम आउटमोस्ट फाइबर आपको पता है तो हम यहाँ पे इजीली इसे डिटरमाइन कर सकते हैं। ठीक है, आगे बढ़े, सेम थिंग, z इक्वल टू I अपॉन में वाई मैक्सिमम। तो यदि हमने इसको z डिनोट कराया तो यहाँ पे मोमेंट कितना है आपका, मोमेंट है हमारा F परमिसिबल मल्टीप्लाइड बाई z, और z मोमेंट की यूनिट क्या हो गई यहाँ पर, mm टू दी पावर ऑफ 4, मोमेंट ऑफ इनर्सिया। दिस I इज़ अ मोमेंट ऑफ इनर्सिया जिसकी यूनिट होती है लेंथ की पावर 4, मीटर की पावर 4 और mm टू दी पावर 4, और y जो होता है वो मेजरमेंट के फॉर्म में mm में हम कंसिडर करते हैं। तो z क्या होगा आपका, आई वाई वाई इज्क्वल टू mm टू दी पावर क्यूब। तो यहाँ पे पावर या यूनिट का भी आप विशेष ध्यान रखेंगे। ओके तो जहाँ पर हम इसको समराइज़ करते हैं कि इस पर्टिकुलर इक्वेशन से हमें क्या है, परमिसिबल मैक्सिमम मोमेंट ऑन द सेक्शन इज़ नोन एज द मोमेंट कैरिंग कैपेसिटी ऑफ द सेक्शन। तो ये पर्टिकुलर इक्वेशन क्या है, मोमेंट कैरिंग कैपेसिटी है, और यहाँ पे किसी डेफिनेट रिलेशन बिटवीन द बेंडिंग मोमेंट एंड द लोडिंग गिवन ऑन द बीम इट इज़ पॉसिबल टू फाइंड आउट द लोड कैरिंग कैपेसिटी ऑफ बीम बाय इक्वेटिंग मैक्सिमम मोमेंट इन ए बीम टू द मोमेंट कैरिंग कैपेसिटी ऑफ द सेक्शन। क्या है, हमें यदि मान लीजिए कि पर्टिकुलर इसमें ये पता लग जाए कि हम लोड कैरिंग कैपेसिटी इतनी है, तो हम क्या कर सकते हैं कि एक रिलेशन पता कर सकते हैं बेंडिंग मोमेंट और
लोडिंग जो भी आपकी अवेलेबल है उन दोनों के बीच में, तो यहाँ से हम लोड कैरिंग कैपेसिटी बीम की इजीली फाइंड आउट कर सकते हैं। ठीक है, ओके। इफ परमिसिबल स्ट्रेस इन द टेंशन और कंप्रेशन डिफरेंट ऑफ मटेरियल मोमेंट कैरिंग कैपेसिटी इन द टेंशन एंड कंप्रेशन शुड बी फाउंड सेपरेटली, वो तो हमें अपर और लोअर लेवल के लिए फाइंड आउट करना ही है। और क्या है यहाँ पर एक इंटरेस्टिंग चीज़, इक्वेटिक टू मैक्सिमम वैल्यू ऑफ मोमेंट क्रिएटिंग टेंशन एंड कंप्रेशन सेपरेटली टू फाइंड आउट दी कैरिंग कैपेसिटी। तो हम क्या करेंगे यहाँ पे, जो भी आपका मैक्सिमम वैल्यू है मोमेंट की, जो टेंशन से आ रही है और जो कंप्रेशन से आ रही है, दोनों को इक्वल कर करके हम यहाँ पे लोड कैरिंग कैपेसिटी को इजीली फाइंड आउट कर सकते हैं। और उन दोनों में से जो भी वैल्यूज आएगी उसका हम यूज़ रिपोर्ट कर सकते हैं उसको लोड कैरिंग कैपेसिटी। सपोज ये मेरा बीम है, तो इसका मैं क्या करूँगा, यहाँ पे कंप्रेसिव फोर्स निकालूँगा, ठीक है, और यहाँ पे टेंसाइल फोर्स करूँ निकालूँगा, और ये आपकी लीवर आर्म है, ठीक है, सीजी के रिस्पेक्ट में। तो मैं क्या करूँगा, बट सबसे पहले कंप्रेशन फोर्स से मोमेंट निकालूँगा, सपोज एमसी, तो ये कंप्रेसिव फोर्स मल्टीप्लाइड बाय द डिस्टेंस लीवर आर्म, ठीक है। इसी तरह मैं एमटी निकालूँगा, एफ टी मल्टीप्लाइड बाई आर, और अब मैं क्या करूँगा, इन दोनों को इक्वेट कर दूँगा। तो इनको इक्वेट करने के बाद मुझे क्या आएगा, यहाँ से जो भी कंप्रेसिव फोर्स और टेंसाइल फोर्स निकलेगा उन दोनों में से जिसकी भी वैल्यू मेरी मिनिमम होगी, उस मिनिमम वैल्यू को मैं एज ए लोड कैरिंग कैपेसिटी ऑफ पर्टिकुलर बीम डिफाइन कर दूँगा। ओके, तो यहाँ से मैं दो चीज़ फाइंड आउट कर सकता हूँ, पहली चीज़ तो ये है कि मेरी लोड कैरिंग कैपेसिटी, दूसरी मेरी लोड कैरिंग मोमेंट। तो ये यहाँ तक हमने कुछ बेसिक डेफिनेशंस करी, आगे हम कुछ क्वेश्चंस इस पर करेंगे और फाइंड आउट करने की कोशिश करेंगे कुछ सेक्शन मॉडुलस के लिए पर्टिकुलर अलग अलग, यदि आपकी शेप है जियोमेट्री है तो उसमें कैसे आप सेक्शन मॉडुलस जेट मीन जेट की वैल्यू आप किस तरह से फाइंड आउट कर सकते हैं, आई क्या होगा, मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या होगा और क्या उसकी वैल्यू होगी जेट की, ये हम आगे नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे। ओके, थैंक यू।